हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप लोग कैसे हैं कमेंट करके बताइए। देखिए हमारे यहाँ बहुत बारिश हो रहा है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है दोस्तों। और हम भी सो के उठे हैं अभी दोस्तों। आप लोग कैसे हैं कमेंट करके बताइए। आपको वीडियो हमारा कैसा लगता है दोस्तों। मनोरमा जी अपने घर पे हैं दोस्तों और हम उनके पास नहीं हैं, अपने घर पे आए हैं, सोए हैं क्योंकि उनका घर हमारे घर के पास है। हम लोग साथ में नहीं रहते हैं जल्दी, जब वीडियो सब मिलता भी रहते हैं साथ में दोस्तों। और हमारी वीडियो में बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए दोस्तों। और आपको कैसा लगता है